तो हमारे बोट का सेकंड ट्रायल चल रहा है। हमने इसमें टेप लगा दिया था ताकि इसमें पानी ना घुसे। लास्ट टाइम इसमें पानी घुस जा रहा था। अब इसको हम ऑन कर दिया है। अब हम इसको डाल देंगे। रुको। हाँ, चलने लग गया। गोला गोला बना रहा है ना, और बैलेंस भी सही से है। फूल पानी में लगे थे, इसको पास से इसका रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। कितना सही घूम रहा है। देखो पूरा पानी को धक्का दे रहा है। बैटरी खत्म हो क्या होता है? नहीं, बैटरी में इतना जरूरी खत्म होगा। सही घूम रहा है। ये तो लग रहा है एक करेगा। पानी अभी नहीं घुसा है। हाँ, अभी तक नहीं घुसा, लेकिन बुलबुला जगह छोड़ रहा है। देखो यहाँ पर बुलबुला छोड़ रहा है। नहीं ना गिरता। अरे आराम से, बस हो गया।